ये साली पागल हो रहा। अरे मैडम मैडम ये आपने क्या किया, मेरी चॉकलेट नीचे गिरा दी। अच्छा रोबोट तुम बेचते हो, मैं एक खा के देखती हूँ। अरे मैडम ये क्या किया आपने, फोकट में खा लिया, अब 100 रुपए देने पड़ेंगे। अरे ये तो टेस्ट ही नहीं था, एक और खा के देखती हूँ। अरे यार ये लड़की तो बहुत चालाक है, मुझे जल्दी से यहाँ से निकलना होगा, नहीं तो मेरी सारी चॉकलेट खा जाएगी। अरे मुझे तो पता भी नहीं था इतनी स्वादिष्ट चॉकलेट बेचता है, क्यों नहीं इस रोबोट को मैं पागल बनाती हूँ। अरे रोबोट रोबोट सुनो, मुझे एक और चाहिए। अरे बाप रे मेरे हाथों के लगी, ये लालची औरत एक और नहीं मिलेगा, मैं मालिक से कंप्लेन कर दूंगा तेरी। पता नहीं इन लोगों को फ्री में क्यों चाहिए। अरे रोबोट तुम नाराज क्यों होते हो, रुको चलो इस लड़की को मैं बेवकूफ बनाता हूँ। उससे पहले प्लीज वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करो।